हे गाइस, वेलकम टू सोमनाथ इलेक्ट्रॉनिक्स हावड़ा। यहाँ पर हम लोग हर तरह के बैटरी ऑपरेटेड डिवाइसेस का रिपेयर करते हैं। हमारी स्पेशल एक्सपर्टीज है बच्चों के टॉयज रिपेयर करना। चाहे वो कार हो, रिमोट टॉय हो या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक टॉय, हम उससे बिल्कुल ठीक करके देंगे। हम हावड़ा का एक ट्रस्टेड नाम है जहाँ क्वालिटी और कस्टमर सेटिस्फैक्शन सबसे पहले आता है। अगर आपके पास कोई भी बैटरी ऑपरेटेड डिवाइस या टॉय रिपेयर करवाना है तो आज ही हमसे कांटेक्ट करें। फोन नंबर 7439349933। एड्रेस 44 चौरासिया भवन, आनंद राजनगर, चांदमारी वैली, हावड़ा 711227। सोमनाथ इलेक्ट्रॉनिक्स, रिपेयर का भरोसा।